अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आया हूँ इलेक्ट्रिकल के हवाले से जो सिंबल के मुतालिक है। आप देख रहे हैं पहले नंबर पे 13 एम्पेयर का सिंगल सॉकेट है, दूसरे नंबर पे 13 एम्पेयर का है लेकिन डबल सॉकेट है, और तीसरे नंबर पे 13 एम्पेयर का सिंगल सॉकेट है लेकिन वाटरप्रूफ है। इसी तरह चौथे नंबर पे है वो 13 एम्पेयर का है लेकिन उसमें यूएसबी का सिस्टम है, यूएसबी लिखी हुई है। 13 एम्पेयर का सुपर आउटलेट है। आपने किसी भी कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग में कंस्ट्रक्शन वर्क में कोई काम करना हो तो उसमें आपने मुख्तलिफ़ किस्म के पावर सॉकेट आपने लगाने होते हैं। तो ये डायग्राम में इसलिए बताया गया है, मुख्तलिफ़ किस्म के सारे पावर सॉकेट के सिंबल हैं ताकि आपको पता चल सके। इसके बाद 20 एम्पेयर का इंडस्ट्रियल सॉकेट है और 32 एम्पेयर का इंडस्ट्रियल सॉकेट पावर सॉकेट है और 32 एम्पेयर का टीपीएन ट्रिपल पोल न्यूट्रल। उसके आगे प्लस लिखा हुआ है, प्लस से आगे ई है, ई का मतलब अर्थ। ट्रिपल पोल न्यूट्रल विद अर्थ सॉकेट है। 20 एम्पेयर का डीबी स्विच है, डीबी स्विच डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड। टीपीएन मैंने आपको बताया है, उसके बाद डीबी स्विच का भी बताया है, और उसके बाद 32 एम्पेयर का डीबी स्विच नियॉन इंडिकेटर है। उससे नीचे 2 पोल का आइसोलेटर है, आइसोलेटर का सिंबल आप देख रहे हैं, और ये 2 पोल का सिंबल है, और उसके नीचे 4 पोल का सिंबल है, तो उसमें देखिए क्रॉस लगा हुआ है। नीचे है डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड। डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड का सिंबल यानी डीबी, डीबी जिसको हम बोलते हैं डीबी, जिसमें सारे ब्रेकर लगे होते हैं, लाइटिंग की वायरिंग और पावर सॉकेट की वायरिंग उसमें आ रही होती है। उसके बाद SMDB सब मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड, उसका सिंबल ये है। उसके बाद हैंड ड्रायर हो गया, उसके बाद कंट्रोल पैनल हो गया, टो एंड डिस्कनेक्टेड लिंक, अर्थ बार, ये उसका सिंबल है। अर्थ बार हमने जहाँ पे अर्थिंग लगानी होती है। दोस्तों, सिंबल की कम से कम 5 से 6 वीडियो और हैं, मैंने इनमें कुछ सिंबल का ज़िक्र नहीं किया। जो मैंने अभी सिंगल किए वो बहुत ज़्यादा मोस्टली यूज़ होती हैं, तो इनको याद कर लें आप, तो आपको इंटरव्यू में काम करने में बहुत सारी हेल्प मिलेगी। अगर आपको ये सिंबल आते हैं तो यूँ समझ लें आपकी 50% रैंक क्लियर हो गई है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। चैनल को सर्च करना हो तो चैनल का नाम दुबई इलेक्ट्रिकल पावर है। ये सारा काम दुबई बुर्ज खलीफा के पास हो रहा है। साथ 2 बिल्डिंगें हैं वो बन रही हैं, मैंने और भी इसमें वीडियो अपलोड की हैं, और टॉपिक का नाम है पावर सॉकेट सिंबल। थैंक्स फॉर वाचिंग, मिलते हैं अगली वीडियो में। अभी के लिए खुदा हाफिज़।